तो इसको हम लोग ग्रेडर बोलते हैं। कितना ही पत्थर रहेगा ये धक्का मार के पूरा आगे कर देगा। देखो भाई, सऊदी अरब का गड्ढा है। ये पत्थर देखना कितना खतरनाक रुका हुआ है। इसी गड्ढे में ये ग्रेडर पूरा पत्थर धक्का मार के लेके इसी गड्ढे में गिरा रहा है। बहुत गड्ढा है यार। वो देख पत्थर कितना